नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मेरा नया स्मार्टफोन जो कि होने वाला है मेरा डेली ड्राइवर। तो ये है बस स्मार्टफोन का बॉक्स। देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन है ये। तो मैं सील को फिलहाल एक बार काट लेता हूँ, अंदर से इसको हटाते हैं और यहाँ पे आ गया हमारा मेन बॉक्स। वैसे तो मैंने मंगवाया था Redmi 5 मंगवाने वाला था मैं, बट यहाँ पे अगर हमारे हाथ में है ये Redmi 4। तो क्या सोचते हो आप इस फ़ोन के बारे में? चलिए करता हूँ मैं वीडियो को स्टार्ट और देखते हैं कैसा है ये ओवरऑल फ़ोन, क्या है बॉक्स कंटेंट्स, क्या है मेरे पर्टिकुलर ओपिनियंस इसी पर्टिकुलर फ़ोन के बारे में। तो दोस्तों बॉक्स कुछ ऐसा ही दिखने में, यहाँ पे लिखा ऊपर स्टिकर चिपकाया गया है इंडियाज़ नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड जो कि Xiaomi बन चुकी है सैमसंग को पीछे छोड़ के। यहाँ पे लिखा गया 4, यहाँ पे लिखा गया Redmi 4, यहाँ पे MI की ब्रांडिंग, यहाँ पे Redmi 4 और यहाँ पे भी MI। तो पिछली साइड देखते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ स्पेसिफिकेशंस दी गए हैं, डिटेल दी गई हैं Redmi 4 के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इसके अंदर आपको मिल जाता है ड्यूअल सिम का सपोर्ट, जो कि ड्यूअल LTE नहीं है, सिंगल सिम ही LTE वर्क करेगी। इसमें आपको दिया जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 435 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर जो कि बेस्ड है 1.3 गीगाहर्ट्ज़ पे। और यहाँ पे आपको मिल जाती है 5 इंच की HD डिस्प्ले, 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट दिया गया है और इसके अंदर मेटल बॉडी दी गई है। और साथ ही साथ में इसमें आपको 4100 mAh की बैटरी दी गई है, यानी कि 4100 mAh की बैटरी दी गई है। और जो ये मेरे पास वेरिएंट है वो है 3GB रैम 32GB स्टोरेज वाला गोल्ड कलर में। तो चलिए देखते हैं क्या है ये फ़ोन होने वाला है। यहाँ पे लिखा गया मेड इन इंडिया, जो कि मेड इन इंडिया नहीं है। तो इसमें आपको वही टिपिकली वाला MI का सिस्टम देखने को मिल जाता है जो कि है Xiaomi का। तो यहाँ पे सबसे ऊपर में आपको दिख जाती है यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशंस, जहाँ पे आपको मिल जाता है वारंटी कार्ड, क्विक स्टार्ट गाइड वगैरह वगैरह। नीचे आपको दिया गया आपका मेन हाईलाइट जो कि है ये स्मार्टफोन को एक बार रखते हैं साइड में। और यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है सबसे पहले एक पावर एडाप्टर। देखते हैं इसकी रेटिंग्स कितनी है। तो ध्यान से देखने पे आपको यहाँ पे दिखा रहा होगा कि इसकी रेटिंग है 5 वोल्ट्स 1 एम्पियर। तो ये 5 वोल्ट्स 1 एम्पियर पे चार्ज कर देगा आपकी बैटरी को। और साथ में आपको दी गई है यहाँ पे USB टू माइक्रो USB केबल। तो यार माइक्रो USB पुराना ट्रेंड है, चलिए कोई बात नहीं। और इसके साथ में आपको कुछ नहीं, बस एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है, इसके अलावा तो कोई काम नहीं बनने वाला भाई। तो सबसे पहले देखते हैं इस फ़ोन की फिजिकल ओवरव्यू की। उससे पहले मैं इसमें दिखा दूँ आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट है कि हाइब्रिड सिम स्लॉट है। आई थिंक हाइब्रिड ही होगा। तो जी हाँ, इसमें है हाइब्रिड सिम स्लॉट। तो यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ अपना एक मेमोरी कार्ड और साथ में एक सिम डालूँगा मैं अपनी। तो चलिए इसमें सिम और मेमोरी कार्ड जो है उसको इंसर्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने डाल दिया है। अब इसके अंदर हम इसको अटैच कर देते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका फिजिकल ओवरव्यू। तो सबसे पहले हम कर लेते हैं फ़ोन को बूट। तो ये बूट हो चुका है। तो पीछे की साइड में आपको देखने को मिलता है यहाँ पे 13 मेगापिक्सल का कैमरा जो कि है f1.2 के एपर्चर के साथ में। यहाँ पे आप लोगों को दिया है LED फ्लैश, यहाँ पे है फिंगरप्रिंट स्कैनर प्लेस किया, यहाँ पे आपको वार्निंग का स्टिकर प्लेस किया गया जो कि बिल्कुल घटिया, मुझे पसंद नहीं। और नीचे की दी गई है Xiaomi की ब्रांडिंग और डिज़ाइंड बाय Xiaomi लिखा गया, मेड इन इंडिया, फिर से मेड इन इंडिया, क्या बात है यार। तो यहाँ पे इसके अलावा पीछे कुछ भी नहीं हो। उसके अलावा यहाँ पे है मेटल बॉडी डिज़ाइन। तो अगर आप देखेंगे पूरी, मुझे तो टच हो रहा है, इतना हार्ड है ना ये। और अगर इसकी बात करूँ मैं इसके राइट साइड की, तो यहाँ पे आपको दिखने वो मिल जाते हैं वॉल्यूम रोकर्स, पावर ऑन एंड ऑफ बटन। लेफ्ट साइड में आपका सिम स्लॉट, नीचे की साइड में आपके स्पीकर्स और प्राइमरी माइक्रोफोन। और यहाँ पे आपको मिल जाता है आपका USB पोर्ट। और यहाँ पे आप लोग को सामने की तरफ मिल जाती है 5 इंच की HD स्क्रीन। और यहाँ पे आपको मिल जाता है आपको अप्रॉक्सीमेटी सेंसर। और यहाँ पे आपका है सेकेंडरी माइक्रोफोन और ये है आपका फ्रंट कैमरा 5 मेगापिक्सल वाला। तो यहाँ पे आप ऊपर की साइड आपको दिख जाता है 3.5 mm का ऑडियो जैक। और साथ में आपको मिल जाता है IR ब्लास्टर, इसमें IR ब्लास्टर का सपोर्ट है। तो सेटअप मैं कंप्लीट कर चुका हूँ, तो वो मैं आपको फिर से नहीं दिखाऊंगा। देखते हैं फ़ोन कैसा है। तो ओवरऑल तो ये, जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ तो इस तरीके का Xiaomi का जो टिपिकल आता है वो है। तो मैंने सिंपल सा पासवर्ड लगाया है और फ़ोन को बूट करने में आपको वही Xiaomi की MIUI मिल जाती है, जो कि है शायद MIUI 9 है, पता नहीं कौन सी है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। तो यहाँ पे अगर हम अबाउट फ़ोन में जाएँ तो ये है MIUI 9
9.5 लेटेस्ट अपडेट किया था मैंने, इसमें अपडेट किया था, एक अपडेट आया था 9.5 का। 9 पे था पहले MIUI 9। नोगट पे है तो नोगट पे 7.1.2 पे है, तो एंड्रॉयड नोगट पे वर्क करता है। ये आपका स्मार्ट असिस्टेंट। यहाँ पे आप लोगों को कुछ टिपिकल एप्लीकेशंस देखने को मिलते हैं, जो है गूगल एप्लीकेशंस। इसमें आपको एक इंडी कीबोर्ड एक्स्ट्रा देखने को मिलता है। यहाँ पे आपके कुछ अदर एप्लीकेशंस, मेल, FM रेडियो, फीडबैक, स्कैनर, कंपास, MI रोमिंग, सिम टूल किट, और आपको थीम सेंटर मिल जाता है, जिससे आप बहुत ही कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। वीडियो आएगी थीम्स वगैरह के ऊपर, MI के फ़ोन्स के ऊपर जल्दी आएगी। यहाँ पे आपको स्क्रीन रिकॉर्डर देखने को मिलता है, यहाँ पे आप लोगों को साथ में देखने को मिल जाता है फेसबुक एप्लीकेशन, कैलकुलेटर, रिकॉर्डर, कॉन्टैक्ट्स, डाउनलोड्स, क्लॉक, जी बोर्ड आपको हिडन मिलता है। तो आप लोग जब भी कीबोर्ड सेलेक्ट करें स्टार्टिंग में, सेटअप में, क्विक स्टार्ट में, तो आप लोग जीबोर्ड सेलेक्ट करें। उसके बाद जीबोर्ड की सेटिंग्स को अगर आप चेंज करेंगे तो आपको यहाँ जीबोर्ड आ जाएगा। तो यह है MI रिमोट, जो कि काफ़ी काम का है। नोट्स, MI वीडियो, म्यूज़िक, वेदर, कैलेंडर, फाइल मैनेजर, मी ड्रॉप, और कुछ नहीं है। बेसिकली इतने सारे एप्लीकेशंस में पहले से इंस्टॉल है, जो कि ज़्यादा नहीं है, बाकी वैसे तो कम ही है। तो अगर मैं इसकी स्टोरेज में जाऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको 23.87 स्टोरेज जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट फ्री मिलती है। तो आपको 32 में से 23.87 GB आपको फ्री मिलती है। तो और क्या चाहिए, मज़े करो। ये वेरिएंट काफ़ी बिल्कुल ठीक है वेरिएंट ये। अगर आप 2 GB रैम का लेंगे तो आपको 7,000 का पड़ेगा, 3-4 GB वाला लेंगे तो आपको 11,000 का पड़ेगा। अदरवाइज़ ये बिल्कुल परफेक्ट बैठ है 9,000 रुपीज़ का। तो इसकी फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करूँ तो काफ़ी फास्ट है। जैसे मैंने उंगली लगाई, अनलॉक, तो मैं आपको एक बार करके दिखाऊं तो देख सकते हैं। ये मैंने ऑफ़ किया फ़ोन को, ये मैंने उंगली रखी, अनलॉक। काफ़ी फास्ट है, यानी कि एक्यूरेट है। 100 में से 99% वर्क करता है, 95 भी नहीं 99% वर्क करता है। तो ये है बेसिकली आपका ये MIUI। तो ऐश कीजिए, जो मर्जी कीजिए। और फ़ोन तो काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। पहले मैं Redmi 5 मंगवाने वाला था, बट ये Redmi 4 मुझे ज़्यादा पसंद आ गया Redmi 5 से, तो मैंने ये मंगवा लिया है। तो गाइज़, आई होप आप लोग को वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर तक आपने वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं किया, लाइक मार दो, कमेंट छोड़ दो, शेयर कर दो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो और वीडियोस अब डेली आने वाली है। इसी फ़ोन से शूट भी हो सकती हैं या फिर दूसरे फ़ोन से भी हो सकती हैं। तो ये है मेरा आज से डेली ड्राइवर। तो बस आपको यही बताना था मैंने। तो गाइज़, बस लाइक मारो, कमेंट छोड़ो, शेयर करो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो वीडियोस डेली आने वाली, टेंशन मत लेना। आज के लिए नहीं, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।